दोस्तों सैमसंग का LCD टीवी आया था मेरे पास रिपेयरिंग के लिए। उसका साउंड का प्रॉब्लम था और स्टैंड बाय का प्रॉब्लम था, थोड़ा सा लेट चालू होता था। तो ये प्रॉब्लम मैंने कैसे शॉर्ट आउट किया, इसका प्रॉब्लम कैसे निकाला, तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। इसका जो पूरा वीडियो है, डिटेल्स वीडियो है, मैंने डाला है। तो प्लीज़ विज़िट दीजिएगा चैनल को और वीडियो देखिएगा। और अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट में ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसे लगा। ओके, थैंक यू।